दोस्तों क्या होगा जब दो ट्रैक्टर को एक दूसरे से बात कर खींचा गया, जिसमें जॉन डियर ट्रैक्टर वर्सेस न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर को खींचा और पहला राउंड शुरू होता है जिसमें दोनों ट्रैक्टर को खींचा और जॉन डियर ट्रैक्टर से न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वह जॉन डियर ट्रैक्टर को खींचकर थोड़ा बहुत आगे ले जाता है और फिर दूसरा राउंड शुरू करते हैं और दूसरे राउंड में भी जॉन डियर ट्रैक्टर से न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वह जॉन डियर ट्रैक्टर को खींचकर काफी दूर तक ले जाता है, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जॉन डियर ट्रैक्टर से न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर कितना ज्यादा पावरफुल होता है।